को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। उदयपुर के साकरोदा में गैस प्लांट पर मॉक ड्रिल शुरू हो गई है। आला प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंच चुके हैं। दमकल की गाड़ियां और सिविल डिफेंस की टीम भी मौके के लिए रवाना हो गई है। अम्बेरी में भी फायरिंग और इमरजेंसी का मैसेज वायरल हुआ है। दमकल की एक गाड़ी अम्बेरी के लिए भी की गई रवाना। दरअसल साकरोदा बीपीसीएल परिसर में अचानक बजा अलर्ट सायरन। ऑयल डिपो पर एयर स्ट्राइक द्वारा हमले की हो रही मॉक ड्रिल। सबसे पहले मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड, एसडीआरएफ एवं सिविल डिफेंस की टीमें राहत एवं बचाव कार्य। मॉक ड्रिल जारी।